चलते चलते किसी मोड़ पर कर्कश भीड़ में गुम्बद की टोपी पहने हुए मंदिर के पास पीठ झुकी बुजुर्ग रास्ते के किनारे या मध्यम रोशनी के नीचे किसी अप्रचलित रेस्टोरेंट में जब मिलते हैं अचानक पुराने दोस्त स्थापित होते हैं मध्यम एकांत के क्षण खुद ब खुद बोलने लगते हैं होंठ आंखों की पुतली के भीतर चमकते हैं खुशी के दीप फिर यकायक खिलता है यौवन का जिंदगी में जब मिलते हैं पुराने दोस्त किसी दिन सरसर बहती ये यादों की हवाएं डोलते हुए हृदय की पत्तियां वो बड़ी बहन की शादी और लड्डू की चोरी चांद के उजाले में लुका छुपी खेलना नदी किनारे वो बालू के घर बनाना स्कूल से भागकर दिन भर पोखर में तैरना और जुराब में पुराने लत्ते भरकर बॉल बनाना छोटी सी अनबन पर कई दिनों तक बातें ना करना फिर बतियाने की उजलत में रहना क्रमश बदलते जाते हैं मंजर ताज्जुब लगता है तब जब शादी की बातों से शर्माने वाला दोस्त पूछता है बेझिझक कितने हुए बच्चे अब तो बड़े हो गए होंगे एक कॉलेज के स्वर्णिम दिन उस सांवली लड़की को लिखे अधूरे प्रेम पत्र नदी किनारे की पिकनिक फिर मध्यांतर में अंताक्षरी सपने जैसे उफनते शबाब में दिल रुलाने वाला एक तरफा प्रेम दीवार पर खड़े होकर दिए गए जोशीले भाषण टेबल बजाकर गाए गए कुछ आधुनिक गाने और अंतिम विदाई बजता हुआ किसी मीठे गाने को दोहराकर सुनाने जैसा हम उल्टा घूमते हैं समय को फिर लौटते हैं इतिहास के अनेक मोड़ों पर जब कहना है दोस्त खुद के लिए जीना तो बस उतना ही था अब तो टूट कर हैरानी तो होती है तब और प्यार भी आता है जब मिलता है अभी अभी परिचित हुआ कोई नया दोस्त वर्षों पुराने दोस्तों की हमशक्ल लिए किसी मोड़ पर राजकुमार श्रेष्ठ।